ਤਦਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਸਕੱਤਰ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸੀਏ ਆ ਸਬੰਧੀ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਏ ਕਿ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਅਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਖਬਰ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੌਰਾਨ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਤੇ ਉੱਤੇ ਅਤਿਆਚਾਰ ਹੋਇਆ ਹੈ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਢਾਏ ਗਏ ਨੇ ਜੇ ਹੁਣ ਇਹ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀ ਉਹ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਸਿੱਖ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਸਰਬਸਾਂਝੀ ਵਾਰਤਾ ਦਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੋ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲਈ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਦੇਖਿਏ ਇਹ सरकार अपने अपने नए एजेंडे पे काम करती है खास तौर पर चर्चा इस बात की है कि इलेक्शन आ गई है इस समय ये फैसला किया जा रहा है पाँच साल पहले नहीं किया ये तो बात माननी पड़ेगी कि कोई भी सरकार है कोई भी पार्टी है वो इलेक्शन के समय में ऐसे ऐलान करती है दूसरी बात इस सी ए का जो मायना है हमारे लिए एक सिख होने के नाते और श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के ए, की तरफ से कि जो सी ए लाया जा रहा है इसका कारण ये है कि लोगों का धर्म तब्दील किया जा रहा है और जो बांग्लादेश है जहाँ पाकिस्तान है जहाँ और अफग़ानिस्तान है वहाँ पर जो जो भी हमारे कम्युनिटी है सिख भाईचारा है या हिंदू है या कोई भी है उनके ऊपर जुल्म किया जा रहा है तो इसलिए सरकार ने ये बोला है कि जो मूल इस देश में का संबंध है उन लोगों को इस देश में नागरिकता देने की बात है हमारे लिए सिखों के लिए बहुत अच्छी खबर है जो पिछले समय से अफगानिस्तान में बहुत जबर हुआ सिखों के गुरुद्वारे ढहा दिए गए ब्लास्ट कर दिए गए उस समय जो सरकार ने जो जो हमारे सिखों के लिए रास्ता निकाला और श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने उनके लिए टिकटें दी और सारा उनका आने का सारा यहाँ पर काम किया ये अच्छा काम है सो तो इसलिए हम ये बिल लाया जा रहा है इसकी बिल की हम शलाघा करते हैं लेकिन एक सिख होने के नाते जो गुरु का फलसफा है उसमें सभ्य साझी बाल सदायन कोई न दिशा बहरा की बात हो रही है तो इसमें हम ये जा चाहते थे कि इसमें मुसलमानों को छोड़कर बाकी सब का किया जा रहा है ये मैसेज नहीं जाना चाहिए ये देश के लिए हम सोचते हैं कि देश के लिए उतना अच्छा नहीं है क्योंकि चाहे कोई मुसलमान भी है मुसलमान ने भी इस देश के लिए कुर्बानी की है अपना योगदान डाला है तो हम तो ये भी चाहते हैं कि मुसलमान भी अगर इस देश में कोई आना चाहे तो उसको यहाँ पर जगह देनी चाहिए सो तो बाकी जो सिखों के बारे में जो सारा कुछ हुआ है सिखों को इस बात में जो फायदा हुआ है हम दे समझते हैं कि हमारे चाहे पाकिस्तान भी हो चाहे अफगानिस्तान हो वो वहाँ पर जो हमारे सिख भाई हैं या हिंदू हैं उनके लिए काफ़ी जबर किया जा रहा है उनका धर्म तब्दील किया जा रहा है उनको उठा के लिया जा रहा है उनसे फिरोतियाँ मांगी जा रही हैं ये इसके खिलाफ हम पहले भी आवाज उठा चुके हैं लेकिन जो सिखों के लिए अफगानी सिखों के लिए जो पिछले समय में इस बात का फायदा हुआ है आज उनको नागरिकता दी जा रही है इस बात में हम इस कानून का स्वागत करते हैं तो नहीं नहीं वो तो ठीक है मोदी जी का ही श्रेय तो मोदी जी को ही जाएगा ना कि प्रधानमंत्री हैं लेकिन हम ये भी चाहते हैं कि अगर इसमें मुसलमानों का पक्ष